نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاعف عنهم واستغفر لهم. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. انسانی معاشرے میں, ہمارے سماج میں, سوسائٹی میں بہتری لانے کے لیے جو اصول ہمارے دین نے ہمیں بتائے ہیں, سکھائے ہیں, ان اصولوں میں ایک اصول ہے عفو و درگزر, معافی, لوگوں کو معاف کر دینا, ان سے درگزر کر دینا. یہ ایک ایسا اصول ہے کہ اگر اسے ہم اختیار کر لیں تو ہمارا معاشرہ بہتر سے بہترین بن جائے گا. لیکن ہمارے اندر جو شیطانی وساوس ہوتے ہیں اور شیطان جو ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے, وہ ہمیں آمادہ کرتا ہے انتقام لینے پر, بدلہ لینے پر کہ فلاں نے میرے ساتھ ایسا کیا ہے تو میں اس سے زیادہ اس سے بدلہ لوں, انتقام لوں. تو انتقام لینا اور عفو درگزر کرنا, یہ دونوں چیزیں ہیں. شریعت کی پسندیدہ چیز ہے عفو درگزر, اور انتقام کی اجازت صرف جواز کی حد تک, اور اس حد تک ہے کہ جتنا آپ کو نقصان پہنچا ہے آپ اس کا بدلہ اس سے لے لیں, اس سے زیادہ نہ ہو, وہ پھر ناانصافی ہوگی. لیکن ہمارے معاشرے میں جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ ہم زیادہ نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, زیادہ تکلیف دینے کی کوشش کرتے ہیں. حالانکہ ہونا ہی چاہیے کہ عفو و درگزر سے کام لیں, معافی سے کام لیں. اور انسانی زندگی میں رات دن اس طرح کے واقعات آتے رہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو ہم دیکھیں تو وہاں ہر مرحلے میں معافی اور عفو و درگزر آپ کو ملے گا. دیگر انبیاء کے واقعات بھی آپ پڑھیں تو وہاں بھی یہی صورتحال آپ کو ملے گی. اسی طرح صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے واقعات کو آپ پڑھیں تو وہاں بھی آپ کو عفو و درگزر کا معاملہ بڑی کثرت کے ساتھ ملے گا. قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ نے عفو و درگزر کا کئی مقام پر ذکر کیا ہے, اور اس کی اہمیت کو, اس کے اجر کو, اس کے ثواب کو بیان کیا ہے. میں نے جو آیت پڑھی ہے یہ آل عمران کی آیت ہے, چھوٹی سی آیت ہے. آپ ان لوگوں کو معاف کریں اور ان کے لیے استغفار کریں, اللہ اکبر, معافی کے ساتھ استغفار بھی کریں, یعنی خود بھی معاف کریں اور اللہ سے بھی درخواست کریں کہ اللہ ان کو معاف فرما. تو یہ ہے اسلام کی تعلیم, یہ ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے ہمیں حکم.
एक वाक़या सीरत की किताबों में बड़ा मारूफ है और हदीसों में भी उसका ज़िक्र है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजे मोहतरमा उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर बाज़ लोगों ने तोहमत लगाई थी। लंबा वाक़या है कि सफ़र का मौका था तो कुछ लोगों ने ज़िना की तोहमत लगा दी और ये बड़ी संगीन तोहमत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन एक महीने तक इस मसले को लेकर परेशान रहे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का हाल भी बहुत ज़्यादा ख़राब रहा। जिन लोगों ने तोहमत लगाई थी वो एक ग्रुप था, एक ग्रोह था चंद लोगों का, उसमें बाद ऐसे लोग भी शामिल हो गए थे जो असल में तोहमत लगाने वालों में शामिल नहीं थे, उनके साथ लग गए थे। ऐसा होता भी है कि जब कोई ग्रुप चंद लोग कुछ किसी काम को करते हैं तो दो चार पांच आदमी उनके साथ लग भी जाते हैं और वो बेकसूर होते हैं, किसी प्रोपेगंडे का शिकार हो जाते हैं। इसी तरह वहाँ भी हुआ और उनमें एक शख्स थे मिस्ताह, वो भी उन तोहमत लगाने वालों में शामिल हो गए और ये हजरते अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु के रिश्तेदार थे और निहायत गरीब आदमी थे। जब हजरते अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु को मालूम हुआ, क्योंकि वो भी इस मामले में बहुत ज़्यादा परेशान थे, बेटी का मामला था, और उनको पता चला कि मिस्ताह जैसा अपना आदमी भी इस साजिश में शरीक है, तो ज़ाहिर है इंसान थे, इंसान होने के नाते गुस्सा आया और ये फैसला कर लिया कि अब मैं मिस्ताह का तआवुन नहीं करूँगा, उसकी मदद नहीं करूँगा। बुनियाद गरीब आदमी थे और मौके मौके से हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु उनकी मदद किया करते थे। तो जब ये मालूम हुआ तो फैसला किया कि मैं अब मदद नहीं करूँगा। इसने बेटी पर तोहमत लगाने वालों में ये भी शामिल है, आप अंदाज़ा कीजिए कि कितना संगीन मसला है और किस तरह के हालात रहे होंगे कि ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक महीने तक परेशान रहे। जब तक अल्लाह ताला की तरफ से वही का नुज़ूल नहीं हुआ और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की पाकीज़गी का ऐलान क़ुरान करीम में नहीं आया, उस वक्त तक आप परेशान रहे। अल्लाह ने उनकी पाकीज़गी और उनकी सिद्दीकियत की वजाहत सूरह नूर में कर दी, आयत नाजिल हुई, मसला हल हो गया। लेकिन हजरत सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने मिस्ताह की मदद से अपने हाथ को रोक लिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन को उनका यह फ़ैसला पसंद नहीं आया और क़ुरान करीम में अल्लाह ताला ने आयत का नुज़ूल फरमाया, वला यअतली उलुल फ़ज़्ल मिनकुम वस्सअति अन युतू उलिल क़ुरबा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फ़ी सबीलिल्लाह वल यअफू वल यस्फहू अला तुहिब्बून अन यग़फिरल्लाहु लकुम। ये आयत नाज़िल हुई, फरमाया गया कि जो लोग साहिब वसअत हैं, साहिब माल हैं, उनके लिए दुरुस्त नहीं है कि वो अपना हाथ रोक लें गरीबों की मदद करने से, मिस्कीनों की मदद करने से, अल्लाह के रास्ते के मुहाजरीन की मदद करने से। उनको चाहिए वलियाफू वलियस्फहू, माफ़ कर दिया करें, दरगुजर किया करें। अला तुहिब्बून अन यग़फिरल्लाहु लकुम, क्या तुम लोग इस बात को पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हें माफ़ कर दे। हम में से हर आदमी जब ख़ता करता है तो उसकी ख्वाहिश होती है कि अल्लाह उसकी ख़ताओं को माफ़ कर दे। हम जब दुआएं करते हैं अपने लिए, अपने अहबाब के लिए, तो उन दुआओं के अंदर भी अल्लाह से माफ़ी के तलबगार होते हैं, अल्लाह हमको माफ़ फरमा दे, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, हमारी ख़ताओं को दरगुजर फरमा दे। जब हम अपनी ख़ताओं के लिए अल्लाह से माफ़ी के तलबगार होते हैं तो दूसरे लोगों से अगर कोई ख़ता होती है तो तुम्हें भी चाहिए कि माफ़ करो। वलियाफू वलियस्फहू अला तुहिब्बून अन यग़फिरल्लाहु लकुम, क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर दे।
और अल्लाह ताला की रहमत का क्या ठिकाना है। वो हमारे बेशुमार गुनाह, हमारी खताएं, हमारी मुआफ़ी मांगे बग़ैर भी मुआफ़ करता रहता है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक जगह फरमाया, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अईदीकुम वयाफू अन कसीर। ये जो दुनिया के मसाइब और परेशानियां तुम पर आती हैं, ये तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है। ये उलझनें, ये परेशानियां, ये दिक्कतें जो दुनिया में आती हैं, ये तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है, तुम्हारे गुनाहों की पादाश में सब होता है। वयाफू अन कसीर, और अल्लाह रब्बुल आलमीन तो तुम्हारे बहुत सारे गुनाह अपने आप माफ़ फरमा देता है। ये उसकी रहमत है हम मुसलमानों के साथ कि वो हमारी बहुत सी खताएं, जिनका हमें पता भी नहीं होता, अंदाज़ा भी नहीं होता है, एहसास भी नहीं होता है, अल्लाह उनको माफ़ फरमा देता है। तो इस्लाम ने हमें तालीम दी है अफ़ व दरगुज़र की। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में एक जगह फरमाया, الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس الله اكبر। फरमाया गया जो लोग सख्ती और आसानी में अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते हैं और गुस्सा पी जाने वाले हैं, والكاظمين الغيظ गुस्से को पी जाते हैं, والعافين عن الناس और लोगों को माफ़ करते हैं, लोगों से दरगुजर करते हैं, वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन एहसान करने वालों को, नेक काम करने वालों को पसंद फरमाता है। तो अल्लाह के वो बंदे पसंदीदा हैं, अल्लाह के नज़दीक वो बंदे पसंदीदा हैं जो वलआफीना अनिन्नास लोगों को माफ़ करते हैं, वलकाज़िमीन अलगैज गुस्से को पी जाते हैं। तो गुस्सा पी जाना ये बहादुरी है, ये शुजात है, और जो आदमी गुस्सा पी जाता है वो बहुत सारे फितनों से महफूज रहता है, बहुत सारी मुसीबतों से महफूज रहता है। गुस्सा इंसान से गलत फैसले करवाता है जिसके नतीजे में उसको नुकसान होता है और बहुत सी मुसीबतों का शिकार हो जाता है। इसलिए गुस्से को पी जाना चाहिए, और गुस्से को कम करने का नुस्खा भी बताया है कि आदमी अगर खड़ा है तो बैठ जाए, पानी पी ले, अऊज़ु बिल्लाह पढ़ ले, अल्लाह की पनाह तलब करे तो गुस्सा ठंडा हो जाता है। तो गुस्से पर जितना हम कंट्रोल करेंगे उतना ही हमारा फ़ायदा है, और जितना हम बात बात में गुस्सा करेंगे तो हमारे घर में भी फसाद होगा, माशरे में भी फसाद होगा, और हम कहीं के नहीं रह जाएंगे। आजकल तो औलाद भी बहुत ज़्यादा गुस्सा पसंद नहीं करती, मुश्ताइल होती है, बागी हो जाती है। तो इसलिए मेरे भाइयों, गुस्से को पी जाने वाले अल्लाह के पसंदीदा लोग हैं, लोगों को माफ़ कर देने वाले अल्लाह के पसंदीदा लोग हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़िया तो आपने सुना होगा। कुरान करीम में सूरह यूसुफ़ के नाम से मुस्तकिल एक सूरत, मुकम्मल उनके वाक़े को अल्लाह ताला ने बयान किया है। वहाँ हमें जो बात मिलती है वो बड़ी अहम है। सूरह यूसुफ़ को आप पढ़ें, तर्जुमे के साथ, तफसीर के साथ गौर से पढ़ें तो बहुत सारी नसीहतें, बहुत सारे सबक आपको मिलेंगे। आपको मालूम है कि उनके भाइयों ने उनके साथ बड़ा ज़ुल्म किया था, बहुत ज़्यादती की थी, लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ़ को सब्र के नतीजे में हुकूमत अता फरमाई, नबूवत अता फरमाई, उनको इज़्ज़त दी, उनको मकाम दिया। और भाइयों का हाल ये था कि ये कहत साली का शिकार हो गए, और उनको मालूम हुआ कि मिस्र का हाकिम अजीज़ मिस्र बहुत कुछ अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, चले जाकर वहाँ से कुछ रिलीफ लेकर आए, मदद लेकर आए। मिस्र का सफ़र किया, कई सफ़र हुए, जो आखिरी सफ़र हुआ इन लोगों का, उसमें हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इन लोगों से कुछ सवालात किए। उनमें एक सवाल ये था कि क्या तुम जानते हो कि तुमने यूसुफ़ और उसके भाई के साथ क्या किया। अब ये लोग चौंक गए, इनको ख़्याल भी नहीं था कि यूसुफ़ यहाँ होगा।
वो तो ये समझते थे कहीं किसी दुकान पर मुलाजमत करता होगा या किसी होटल में बर्तन मांजता होगा, हमने तो एक काफिले के हाथ उसको बेच दिया था मामूली कीमत लेकर। लेकिन अल्लाह जिसको इज्जत दे उसे कोई जलील नहीं कर सकता, अल्लाह जिसको इज्जत दे उसे कोई जलील नहीं कर सकता। दुनिया कितनी ही कोशिश कर ले वो जलील नहीं कर सकती। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब सवाल किया वे लोग चौंक गए, बग़ौर उनको देखा कुछ जहन में तस्वीर आई, छोटे से थे जब कुएं में डाला था, काफिले के हाथ बेच दिया था, तो देखा अंदाज़ा लगाया, कहा अइन्नक लअन्त यूसुफ, क्या तुम ही यूसुफ हो? तब कहा उन्होंने हाँ अना यूसुफ व हाज़ा अखी क़द मन्नल्लाहु अलैना इन्नहु मन यत्तकी व यस्बिर फ़इन्नल्लाहा ला युदीउ अजरल मुहसिनीन। हाँ मैं यूसुफ हूँ, ये मेरा भाई है और अल्लाह ताला ने हम पर बड़ा एहसान किया है। क़द मन्नल्लाहु अलैना, अल्लाह ने हम पर बेशुमार एहसानात किए हैं, सब्र के नतीजे में, तकवा और परहेजगारी के नतीजे में। अल्लाह ताला नेक लोगों के अजर को ज़ाय नहीं करता है। इन्नल्लाह ला युदीउ अजरल मुहसिनीन। अब तो ये लोग बहुत परेशान हुए कि आज खैर नहीं है, अब क्या होगा? जितना हमने जुल्म किया आज तो बदला होगा, उसका इंतकाम होगा, क्या हमारे साथ सुलूक किया जाएगा? एतराफ़ करने लगे अपने जुर्म का, एहसास हुआ अपनी गलती का। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे, फरमाया ला तसरीब अलैकुम अल्यौम, कुरान करीम ने उनके ये अल्फाज बयान किए हैं, ला तसरीब अलैकुम अल्यौम यग़फिरुल्लाहु लकुम वहुवा अरहमुर राहिमीन। आज के दिन तुमसे कोई मुआखज़ा नहीं है, कोई बदला नहीं है, कोई इंतकाम नहीं है, यग़फिरुल्लाहु लकुम, अल्लाह तुमको माफ़ करे, वहुवा अरहमुर राहिमीन, वो सबसे बड़ा अरहम करने वाला है। ये नबी की सीरत है, नबी का उसवा है कि जिन लोगों ने जुल्म किया था उनके साथ हुस्ने सलूक किया, माफ़ कर दिया, दरगुजर कर दिया। और यही सूरत हाल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में हमें मिलती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े बड़े दुश्मनों को माफ़ किया। इकरमा बिन अबी जहल, अबी जहल का बेटा, बहुत बड़ा गुस्ताख था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियां करता था, उसके कत्ल का हुक्म आपने फरमा दिया था मक्का फतह होने के मौके पर, वो भाग गया था। लेकिन उसकी बीवी को अल्लाह ने हिदायत दी, उसकी बीवी मुसलमान हो गई थी, मोमिना थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अपने शौहर की माफ़ी की दरख्वास्त आपकी खिदमत में पेश की, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इकरमा को माफ़ कर दिया। ठीक है, उसके लिए माफ़ी का ऐलान है। वहब उमैर बिन वहब बहुत बड़ा दुश्मन था, कत्ल करने के लिए मदीना गया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको माफ़ किया। हबशी जिसने ग़ज़वे उहुद में आपके चचा को शहीद किया था उसको माफ़ किया। हिंद बिन्त उतबा अबू सुफियान की बीवी रज़ियल्लाहु अन्हुम उनको माफ़ किया। और मक्का फतह होने के मौके पर लोग घबराए हुए थे, परेशान थे, आज क्या होगा, हमने तो बहुत सताया है, बहुत परेशान किया है, यहाँ से निकलने पर मजबूर कर दिया था, हर मरहले में दुश्मनी का इजहार था, आज क्या होगा, पूरी ताकत है, पूरी कुव्वत है, मक्का वाले परेशान हैं। हज़रत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ़ लाते आपकी खिदमत में, आपके चचा हैं, अर्ज़ करते हैं कि अल्लाह के रसूल, अबू सुफियान माफ़ी का तलबगार है लेकिन कौम का सरदार है, इज़्ज़त और शौकत भी चाहता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया,
من دخل دار ابی سفیان فہو آمن, جو ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے اس کے لیے معافی ہے, اس کے لیے امن و امان ہے ہماری طرف سے, جو ہتھیار ڈال دے اس کے لیے معافی ہے, جو بیت اللہ میں چلا آئے گا اس کے لیے معافی ہے, عام معافی کا اعلان. اذهبوا انتم الطلقاء, جاؤ ہم نے تم سب کو آزاد کیا, تم سب کو معاف کیا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایسا پہلو ہے کہ اس کی مثال نہیں ملتی. تو میرے بھائیوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمنوں کو معاف کیا, جانی دشمنوں کو معاف کیا, معمولی دشمنوں کو نہیں. ہم دیکھیں اپنے حالات کو کہ ہم معمولی معمولی جھگڑوں میں, چھوٹی چھوٹی باتوں میں کتنا ہم جھگڑا کرتے ہیں, کتنا دوسرے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, کتنا ہم دوسرے کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ہمارا عمل ہے, یہ ہمارا کردار ہے. اور ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں کو معاف فرما رہے ہیں, جانی دشمنوں کو, جن لوگوں نے آپ کی جان اور مال کی سخت ترین مخالفت کی ان کو معاف فرما رہے ہیں. تو یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے, اور سیرت کے اس پہلو کو نمایاں کرنے کی ضرورت ہے, پھیلانے کی ضرورت ہے, لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے, غیر مسلموں تک پہنچانے کی ضرورت ہے کہ دیکھو ہمارے نبی کا کردار یہ ہے, ہمارے نبی کا اسوہ یہ ہے, ہمارے نبی ایسے تھے, یہ اعلیٰ اخلاق تھے, یہ اعلیٰ کردار تھا. تو میرے بھائیوں, ہم اسی نبی کے ماننے والے ہیں, انہی کے امتی ہیں, انہی کے پیروکار ہیں. ہمارا حال کیا ہے, ہمارا کردار کیا ہے, ہمارا اخلاق کیا ہے, ہمارے معاملات کیا ہیں, ہمیں غور کرنا چاہیے, اور ہم میں سے ہر ایک کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے, اپنے کو سدھارنا چاہیے, اپنے کو درست کرنا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. غزوہ احد میں بھی یہی ہوا, طائف کے موقع پر بھی یہی ہوا. طائف کا واقعہ بھی آپ لوگوں نے سنا ہوگا, بارہا سنا ہوگا, پڑھا بھی ہوگا کہ کس طرح آپ پر پتھراؤ کیا گیا, آپ کی جوتیاں خون سے بھر گئیں, فرشتے اللہ نے بھیج دیے, پہاڑوں کے فرشتے, کہ وہ دونوں پہاڑ ملا دیں, یہ پوری قوم پس جائے گی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون. دعا فرمائے, اللہ میری اس قوم کو ہدایت دے, جانتے نہیں ہیں. حضرت ابن مسعود, صحیح بخاری و مسلم میں روایت ہے, فرماتے ہیں کأنی انظر الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحکی نبیا من الانبیاء صلوات اللہ وسلامہ علیہم ضربہ قومہ فادموہ وہو یمسح الدم عن وجہہ ویقول اللہم اغفر لقومی فإنہم لا یعلمون. فرماتے ہیں کہ میں وہ منظر دیکھ رہا ہوں, میری آنکھوں کے سامنے ہے کہ انبیاء میں سے ایک نبی کے چہرے پر ضرب لگائی گئی, زخمی کیا گیا, وہ اپنے چہرے سے اپنا خون صاف کرتا ہے اور اس کی زبان سے یہ الفاظ نکلتے ہیں, اللہم اغفر لقومی فإنہم لا یعلمون. اے اللہ میری قوم کو معاف فرما دے. استغفار فرما رہے ہیں قوم کے لیے, جس قوم نے حملہ کیا, جس نے چہرے کو زخمی کیا, اللہم اغفر لقومی فإنہم لا یعلمون. اے اللہ میری قوم کو معاف فرما دے, یہ جانتے نہیں ہیں. تو میرے بھائیوں, یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ. اللہ اکبر. تو آج ہماری صورتحال کیا ہے, ہمیں سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ ہم کن حالات سے دوچار ہیں. گھروں میں جو جھگڑے ہوتے ہیں اس کا ایک سبب یہی ہے, بہت زیادہ غصہ آ جانا. طلاقیں جو کثرت سے ہو رہی ہیں اس کا سبب بھی یہی ہے. بہت سارے اسباب ہیں, ان میں سے ایک سبب یہی ہے کہ ہم برداشت نہیں کرتے, تحمل نہیں ہے, صبر نہیں ہے, غصے کو پینے کی عادت نہیں ہے. اور جتنے کیس آتے ہیں طلاق سے متعلق,
उनमें आदमी यही बोलता है जो गुस्सा आ गया था, गुस्सा आ गया था तलाक दे दी। भाई प्यार में कौन देता है? आज तक तो हमने सुना नहीं कि प्यार में किसी ने तलाक दी। तो गुस्से को पी जाना चाहिए, बाद में फिर आदमी सोचता है कि क्या हो गया, बच्चों का क्या होगा, घर का क्या होगा, कैसे रहूँगा, 10 तरह के मसाइल उसके सामने खड़े होते हैं। इसीलिए इस्लामी शरीयत ने हमें गुस्से को पीने का हुक्म दिया है, सब्र तहम्मुल इख्तियार करने का हुक्म दिया है और माफ़ कर देने का हुक्म दिया है। बीवी के साथ झगड़ा आदमी कर रहा है, दरगुजर भी करना चाहिए, माफ़ भी करना चाहिए। कुछ देर के लिए आदमी खामोश हो जाए, अपने आप मामला ख़त्म हो जाएगा। तो इसलिए हमें अपने घरेलू मामलात में भी, अपने निजी मामलात में भी गौर व फिक्र करनी चाहिए और हमारे दीन ने जो हमारी रहनुमाई की है उसको हमें पेश नज़र रखना चाहिए। अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी अपने दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फ़रमाए। अक़ुल क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूह इन्नहु काना गफ़ारा।